बिहार के अलग अलग हिस्सों में बीते 24 घंटे से भी अधिक समय से रुक रुक कर हो रही बारिश ने लोगों को परेशान कर रखा है। जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है, हर तरफ जल जमाव की स्थिति है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं विधायक सुदय यादव, जहानाबाद से आरजेडी विधायक, जो अपने सरकारी आवास में मौजूद हैं, उनके घर तक में भी पानी घुस आया है। लगातार हो रही बारिश ने पटना का हाल बेहाल कर रखा है। बिहार के कई जिलों की यही स्थिति है। नदियां उफान पर है और जल जमाव से लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। लगातार हो रही बारिश की वजह से जो जल जमाव की स्थिति बनी है, उससे बच्चे तो जैसे घर में कैद होकर रह गए हैं। घर घर में पानी घुसा है। ऐसे में घर में भी बच्चों के लिए ज़्यादा विकल्प नहीं और वो बस पलंग, मेज या कुर्सी पर ही खुद को सुरक्षित और पानी से दूर रख सकते हैं। आप देखिए किस तरह से जल जमाव की समस्या से वीआईपी लोग भी अछूते नहीं हैं। आप जहानाबाद विधायक सुदय यादव के सरकारी आवास की ये तस्वीर देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से बारिश का पानी हर घर में पहुंच चुका है। यहां तक कि वीआईपी कॉलोनी भी बारिश के पानी से अछूता नहीं और जल जमाव की स्थिति उन इलाकों में भी बनी हुई है। सुदय यादव को आप घर के सामने भी देख सकते हैं किस तरह से वो घर में जमे पानी से निरीक्षण कर रहे हैं कि क्या क्या डूबा है, कितना नुकसान हुआ है, या फिर आगे आने वाले वक्त में जिस तरह से मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है कि ऐसी बारिश और भी होनी है और संभावना ये भी है कि बारिश की तीव्रता बढ़े, मूसलाधार बारिश हो, तो ऐसे में ये बढ़ता जल स्तर और कितनी परेशानी बढ़ाएगा, ये सब आकलन करने में लगे हुए हैं। बाबू पानी हो गया। आइए तो हम आए हैं। इधर तुम वहीं रहो। देखो ना तुम्हारा फोटो खींचा रहा है कि में बैठा हुआ है। इसका लो, इधर आओ प्रीतम, देखो ना।
चलो कौची बोलाई माँ आय चलो चावल तो पुजवा को से हटा दो क्या हुआ